सो हाय एवरीवन, आप सभी का फिर से एक नई वीडियो पर स्वागत है। आज की इस वीडियो के अंदर ये बताने वाले हैं किस तरह से आप भी अपने फ़ोन से स्क्रीन रिकॉर्डिंग साउंड प्रॉब्लम किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। तो इसी के बारे में इस वीडियो में बताने वाले हैं। और इस वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और इस वीडियो को लाइक कर देना। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। इसके लिए चलते हैं आपके स्क्रीन पर। तो सबसे पहले दोस्तों सेटिंग को ओपन कर लीजिए, ठीक है। सेटिंग को ओपन करने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेगा। स्क्रॉल करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कन्वीनियंस टूल्स, इसके ऊपर क्लिक करिएगा। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस को करा जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग, इसके ऊपर क्लिक करिएगा। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं रिकॉर्ड माइक्रोफोन साउंड, इसके ऊपर क्लिक कर लीजिए। यानी कि ये ऑप्शन अगर आपके फ़ोन में ऑफ रहेगा तो उसको ऑन कर लीजिए, ठीक है। इसके ऊपर जैसे दोस्तों क्लिक करिएगा तो आपका स्क्रीन रिकॉर्डिंग साउंड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर आप अपने फ़ोन में जब कभी भी स्क्रीन रिकॉर्डिंग करिएगा तो साउंड के साथ स्क्रीन रिकॉर्डिंग हो जाएगा। तो कुछ इस तरह से आप भी अपने फ़ोन में स्क्रीन रिकॉर्डिंग साउंड प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। और इसको वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।